दिख रहा है ना भाई साहब, रामपुर पे जो दिख रहा है वहाँ के ये भी तो देखने आए ना, वो तो सामने बागल जिले अपने मित्रों ने नाम अभी एक और नीचे कर। अरे बिठा लो भाई, कैसा देख रहा है क्या पूरा नीचे क्या क्या उस नीचे बैठो ना, अभी देखते क्या क्या पड़े करते नीचे बैठो, क्या करे तुम्हें मजा करो अभी पीछे अभी दिया क्या पैसे, अरे धीरे ले लेना पीछे ले लेना आपने।